नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे एसी सोल्डरिंग आयरन डीसी में कैसे कन्वर्ट करें। तो आइए चलते हैं, कन्वर्ट करते हैं। इसको इतना कट कर देना है। और इस एलिमेंट को आर पार से साफ कर देना है, बिल्कुल अंदर से खाली कर देना है। और आपको लेने 3 रेजिस्टेंस, ये वाले आपको ये वहाँ पे मिल जाएंगे। सैफल सर्किट में आपको ये मिल जाएंगे रेजिस्टेंस। तो आइए इसको बनाते हैं। आपको पहले इन रेजिस्टेंस की सोल्डरिंग कर लेनी है। तीनों ऐसे ही सोल्डरिंग कर लेनी है। सोल्डरिंग कर लेने के बाद आपको निको वायर लेना है, अच्छे से रेजिस्टेंस में लगा देना है। पतले से पतला तार लेना है आपको। इनको ऐसे करके डाल लेना है। घुसा लेने के बाद आपको इनको बराबर करके एलिमेंट के अंदर डाल देना है। एलिमेंट के अंदर डाल लेना है। डाल लेने के बाद अब आपके कनेक्शन ही बाकी हैं बस। तो आइए कनेक्शन भी कर देते हैं।
लोग 12 बोल्ट से चलाएंगे। इसमें पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी नहीं होता है। कोई भी वायर किसी में भी जोड़ दीजिए। इसको लगा देने के बाद आप यहाँ पे टेपिंग कर सकते हैं। अब आइए इसकी टेस्टिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, वर्क कर रहा है। ये देखिए बैटरी से कनेक्शन है।